दे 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 दे। कितनी बुरी हालत में बैठा है। कई दिनों से कुछ खाया नहीं है, खाना तो दूर की बात है, देखा तक नहीं है। चलो आज तुम खाना देखोगे। आज मैं खाना देखूंगा। आ जाओ। लो पहले तुम ये टी शर्ट पहन लो। तुम महान हो, महान। एक चिली पटेटो और एक वेज मोमो कर दूं? हाँ, एक वेज मोमो। देख क्या रहा है, निकल यहाँ से। तुमने कई टाइम से खाना नहीं देखा था ना? हाँ, देखो ये है चिली पटेटो और ये है मोमोज। इसको लाल लाल चटनी में डुबो के ऐसे खाया जाता है। अब देख लिया ना, अब चलो निकलो यहाँ से। खेबड़ी। अच्छा काम करने की खुशी कुछ और होती है। सही हुआ साले के साथ।